तो मुझे इन्विटेशन आया नहीं मैंने अखबार से पढ़ा कि मुझे इन्विटेशन भेजने वाले हैं जहाँ तक मेरी बात है वहाँ भीड़ बहुत होगी और ऐसी स्थिति में मैं जाना पसंद नहीं करूँगा जब ये इलेक्शन वगैरह खुले हो जाएंगे इसके बाद आज जो गवर्नमेंट में है उनको वहाँ लोग ज्यादा से ज्यादा लोग भेजने का उनका प्रोग्राम है वो खत्म होने के बाद हम शांति से जा सकते हैं साल दो साल के बाद तीन साल के बाद कभी तो जा सकते हैं इसमें क्या सर, एक ही आ रहे हैं है से नाराज़ नज़र आते हैं तो इंडिया जहा तक मेरी इंफॉर्मेशन है नीतीश कुमार बिल्कुल नाराज है नीतीश कुमार उनको, उनको एक, एक अफसोस होता है उनको जो ठीक लगता है वो बात कैसे इससे कभी कभी तौर पर मीडिया में निंदेदा होता है मगर नीति जी लाइन क्लियर है कि इंडिया अलाइंस के, तो के सब लोग इकट्ठा रहना चाहिए मिलकर लोगों के सामने जाइए एंड वाह अच्छी नेतृत्व देश को आज देने की आवश्यकता है इसमें योगदान देना चाहिए पे, को जो है तो उसके तो है अभी हमारा डिस्कशन चल चालू है हमें आज कहना इसलिए ठीक नहीं इसको टाइम है और जब हम तय करेंगे तो सब कुछ लीज करना करने का काम तो हमें करना पड़ेगा उन्होंने क्या सब अम्बेडकर के बारे में क्या किया है है किया, कहां किया? आज जो जिन लोगों के हुकूमत है उनको खुले सब अम्बेडकर इनकी आइडियोलॉजी उन्होंने जिंदगी में जो काम किया इसके बारे में कोई इंटरेस्ट नहीं तो हैं हैं वो इसका विरोध करते और और अपने इंडियन कल्चर पे सवाल तो, तो नरेंद्र मोदी उनकी पोलिटिकल लाइन उनका गवर्नमेंट का ऑफिस इस बारे में हमारे मन में कई इशूज का रिजर्वेशन है मगर देश का प्रधानमंत्री जब तो बाहर जाता है और देश के प्रधानमंत्री के बारे में अन्य देश के गवर्नमेंट से तो रहने वाले लोग कोई इस तरह से बयान देते हैं कि जिससे प्रधानमंत्री इसकी पोजिशन इसके ऊपर हमला होता है इसकी बे इज्जत होती है ये हम एक्सेप्ट नहीं करते ये हमारा प्रधानमंत्री है देश के बाहर हम इस प्रधानमंत्री की इज्जत रखेंगे यहाँ सच्चाई से जो कुछ होना है बोलने के लिए बहुत टाइम है हम वो कभी सोचते थे राजकारणातील प्रत्येक अचूक बातमीचे सर्वात आधी अपडेट्स मिळवण्यासाठी सरकारनामाच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तसंच सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका